सो वंस अगेन वेलकम बैक टू दी चैनल गाइस, जस्टिन रेक्सोल। आज आपके लिए एक और ब्लॉग लाया अपने RX 100 पे, और जहाँ से हमने कल छोड़ा था वहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं। तो मैंने वही कल बताया था कि इसमें लाइक हम सील कल आएगी और फिर हम डालेंगे, बट मैंने सोचा कि चलते करते करते मैं एक जुगाड़ ही करके देख लेते हैं क्या जाता है, अपना टाइम ही तो जाएगा। मैं क्या 2 नट ही लगाने हैं जस्ट, तो मैं क्या कोई नहीं यार 2 नट लगाने हैं, 8:45 हो रहे हैं। मैं क्या कोई नहीं एक बार करके देख लेते हैं। तो भाई मैंने यहाँ पे पूरे बोरी काट के यहाँ पे भर दी, ऐसी बोरी काट के यहाँ पे भर दी, और उसमें भी लपेट दी बोरी। मैंने जो सील है ना उसमें भी लपेट दी बोरी। तो मैं एक बार इसको लगाता हूँ और देखता हूँ कि बात बन पाती है या नहीं। एक बार इधर की लाइट जला लूँ, थोड़ा अंधेरा हो रहा है, अब थोड़ा सा ठीक लग रहा है। अगर आप चेकआउट करोगे तो वही देखो, इसमें भी मैंने धागे से चढ़ा दिए ग्रीस लगा के, और ये भी पूरी फिट बैठ गई। और पहले रुक नहीं रही थी, अब रुक गई है। अब एक बार इसे लगा के देखता हूँ और फिर देखते हैं भाई क्या सीन है। नट गंदा हो गया। से ही लगेगा। टी से ना यार बहुत सही हो जाता है, टी से बहुत जल्दी कस जाते हैं नट वगैरह। इतना जो एल गोटी रहती है ना उससे भी नहीं कसते जितने टी से कस जाते हैं। 10, 8, 10, 12, 13, ये तो मैं कह रहा हूँ टी से ही होनी चाहिए। भाई साहब मुझे तो नहीं लगता भाई अब आएगी आवाज़।
भाई इतना टाइट है। अब भाई उधर से वो तो इसके लिए भाई ये वाला प्लास ले आया था मैं। ये मैंने YouTube पे देखा था, इससे कस रहे थे वो। खुदा काफी हद तक तो ऐसे ही चल रहा है ये। काफी हद तक क्या पूरा ही चढ़ गया भाई, ये तो पूरा ही चढ़ गया। ढूंढू पूरा ही चढ़ गया। अब अगर पूरा ही चढ़ रहा है तो पूरा ही चढ़ा देते हैं। मगर यार एक चीज़ और सोचा था मैं इसकी जाली और निकालने की सोचा था। भाई साहब पक्का काम हो गया। अब स्टार्ट करते हैं। तो भाई लेके भोले बाबा का नाम। बाइक कितनी देर लगी है? मैं कह रहा हूँ 6 मिनट हुए। 6 मिनट में टाइट कर दिया भाई पूरा मामला, 6 मिनट में। तो ऐसे ही वो कर रहा था। मगर हाँ भाई, इसको जो ये बोरी लगाई है ना मैंने, इसको लगाने में थोड़ी मशक्क़त हुई है। बाकी तो और सब बढ़िया है। बाकी कसने में टाइम नहीं लगा, ये तो बात है। मैं यार बार-बार बोलने से, अच्छा मेरे को वैसे कोई दिक्कत नहीं है। मेन प्रॉब्लम मेरे को लगती है कि यार बार-बार बोलने कसने से ना, जिसके स्टड वगैरह वो अगर फ्री हो गए ना मेरी पिछली वाली RX के ऊपर, तो काम बढ़ जाएगा। अपनी मैं ऐसे इतनी दूर से बोल रहा हूँ, समझ आ भी रहा होगा, नहीं हो आ रहा होगा। मैं बार बार खोलना बंद करना इसलिए नहीं चाह रहा क्योंकि अगर इसका जो वो है ना एग्जॉस्ट का एक स्टड है, एक तो नट है, एक स्टड है, दोनों ही मान लो अगर सिलेंडर में दोनों ही की अंदर की चूड़ी मर गई, फ्री हो गई, तो दिक्कत हो जाएगी भाई, काम बढ़ जाएगा। पूरा सिलेंडर खोलना पड़ेगा, मतलब कि हाफ इंजन ऊपर का खोलना पड़ेगा, फिर ले जाके खराब के करवाना पड़ेगा। ये पता हो जाएगा। मैं इसलिए बार बार इसको खोलना बंद करना चाह नहीं रहा। और दुआ से भोले बाबा का लेके ना इस बार ये काम हो ही जाए तो दोबारा खोलना बंद करना पड़ेगा मुझे।
साउंड है और एग्जॉस्ट साउंड है, बट जो इसकी जाली है ना वो अच्छी आवाज़ नहीं निकाल रही, जिसका नोट है वो नहीं बन पा रहा। बाकी भाई आइंदा से भी पैक तो हो गई है। मुझे बस ऐसा लगता है इसका जो वो है, जो मतलब मैंने वो लगाई है अंदर जो बोरी लगाई हो आग ना पकड़ने है, कभी लेने के देने पड़ जाए, ऐसे होगा तो ऐसा कुछ नहीं। बट हाँ एक चीज़ भाई मैंने और नोटिस करी है, इस बार एक टिक में स्टार्ट हो गई और स्टार्ट होती फिर स्टार्ट ही नहीं। हालांकि मैंने थोड़ा रेस तो नहीं किया बट बंद नहीं हुई, एक टिक में स्टार्ट हो गई। तो मेरे को लग रहा है कि लीकेज इसकी काफ़ी हद तक रुक गई। बैंड पाइप सिलेंसर में लगता है ना, हो सकता है थोड़ी बहुत वहाँ से लीकेज करती हो और वहाँ से आवाज़ आई हो, बट वैसे काफ़ी हद तक आवाज़ तो नहीं लगी है। पड़ की भी आवाज़ ख़त्म हो गई है, जो कि उसमें आ रही थी जब मैं बाइक लाया था तब आ रही थी, वो आवाज़ भी ख़त्म हो चुकी है। अब मैं क्या करने वाला हूँ कि अब मैं कहीं इसी को ही लेके जाऊँगा, स्कूटी को यहाँ पे खड़ी करूँगा। तो भाई इसका नहीं जो साउंड है, पता नहीं मैं आ भी रहा हूँ नहीं आता, अब आ रहा हूँ। जो इसका साउंड है, जो पहले का साउंड था वो भी मैं आपको इस वीडियो में डाल दूँगा और जो अभी का साउंड है वो भी मैं इस वीडियो में डाल दूँगा। जाना नहीं पड़ेगा क्योंकि अब बिल्कुल हो चुका है काम उसका, अब लीकेज रहा नहीं है इसमें। पूरा भर के लगा दिया यार, मैं क्या भैंस क्या निकल के दिखाया, मैं भी देखो कहाँ से निकलेगा। भर के ठोक के ही मारा मैंने भी, अगर साला थोड़ा यही को काम तो मेरे लगा। मेरे को लगता है इस पॉइंट में भी थोड़ा और फालतू लगाना था मेरे को, बट फिर भी ठीक लग गया क्योंकि उसमें ना पहले भाई ये खुला बहुत टाइट था और अभी लगा तो यूं ही गया और पूरा का पूरा चढ़ गया। देख रहे हो, पूरा का पूरा चढ़ चुका है ये। और देखोगे ना यहाँ से धागा सब बाहर आ रखा है। अच्छा इसका ये भी लगनी है यार, ये वाले भी। अच्छा एक ही नट लगना है, इधर का उधर का तो लगा हुआ है, बस टाइट होंगे। टाइट तो कभी भी कर दूँगा क्योंकि बड़ा नट है, खुलेंगे तो नहीं। बस तो अभी इनको लगा देता हूँ, एक राउंड मार के देखूँगा। और एक राउंड तो भाई मार के देखूँगा अभी रात को ही, अगर घर नहीं लेके गया, घर लेके गया तो राउंड लग ही जाएगा। अभी ना समेट देता हूँ सामान सारा, फिर देखते हैं क्या करना है। 13 मिनट की वीडियो बन चुकी है, 13 मिनट में पूरा समेट दिया मैं, इसलिए 1 फ्रेम में ही सारा वो करता हूँ। आपको डिटेल्ड जो वीडियो होती है ना वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, एक एक चीज़। हालांकि जो मैं वो लगा रहा था वो मैंने नहीं दिखाया, बट तरीका दिखा दिया मैंने कैसे किया था भाई। कैंची से काट के, जैसे ये है, ये वाला ये पीस है, इतना काटा, उसमें भाई वो लगा के उसको फोल्ड करके ऐसे गोल गोल घुमा के आगे लगाया। और जो पीछे लगाया था बैंड पाइप और सिलेंसर में, वो ऐसे इतना चौड़ा काट के उसको ऐसे फोल्ड करके उसमें पहले वो लगाई ग्रीस से फोल्ड करके वो चिपक गया, फिर उसके दोनों तरफ ग्रीस लगाई और तब वो भरा मैंने भाई। ऐसे किया था, बाकी बात बन गई काफ़ी हद तक। अब एक बार इसको चला के देखेंगे और फिर देखते हैं क्या सीन है यार। इसने भी भाई बहुत जल्दी काम कर दिया, बहुत सही काम कर दिया।
नहीं तो कल इसको खोलने में ना मेरे पित्ते भर गए थे भाई, मतलब इतनी बुरी हालत हो गई थी, बहुत बुरी हालत, खुल ही नहीं रहा था। देखा होगा आपने वीडियो में। इसका पीछे की जाली निकाल के देखता हूँ, जाली निकल जाए तो जाली का भी काम पता चल जाए। जाली में ना बीच में वो होता है ना, सब पकड़ के निकालने का, वो नहीं है इसमें। क्या डाल के निकाला जाएगा इसमें? पेज वेज तो भाई इसमें है नहीं, तब मुझे पहले पता था कि इसमें पेज नहीं है, तभी मैं उसको खींच रहा हूँ। पहले ना इसका जुगाड़ ढूंढ लेता हूँ मैं, तब आपको दिखाता हूँ एक बार। इसका पहले जुगाड़ ढूंढ लेता हूँ, कैसे खुलेगा, कैसे निकलेगा या नहीं निकलेगा। क्योंकि जो पिछली वाली RX थी ना मेरी भाई, उसमें तो हालांकि बीच में वो डंडी सी भी थी जिसको पकड़ के खींचते, उसका तब भी नहीं निकला था हमसे। पेज हमने खोल के अलग कर दिया था और खूब खींचा, जी जान तक लगा दी थी, निकला नहीं था भाई। वो जो मैकेनिक था ना जिस पे हमने काम कराया था, उसने एक बार ही में निकाल दिया, कहता बहुत प्यार से निकल गया थे। तो मैंने कहा हाँ साले तेरे से तो निकल ही गया था। तो अपन से तो वो वाला भी नहीं निकला था और ये वाला भी नहीं निकलता, बट इसको तो निकाल के मानेंगे। अच्छा इसको ना एक तरीके से तो मैं निकाल देता, बट मेरे उस टाइम पे ना ध्यान नहीं रही जब मैं इस पाइप को लगा रहा था, बैंड पाइप को। ये तो यहाँ से ही ना इसमें कुछ चीज़ डाल के और ऐसे पीछे को पुश करता तो सीधी बाहर आ जाती है। ये एक तरीका था इसको निकालने का, बट उस टाइम पे ध्यान नहीं रहा। बट अब कोई नहीं, एक बार देखता हूँ इसको क्या कहते हैं, कुछ जुगाड़ करता हूँ, जुगाड़ से अगर निकल जाता है। मेरे को देखने कंडीशन क्या है, साइलेंसर ये जाली से ही ऐसी आवाज़ बन रही है क्या है, और फिर मैं एक बार जाली चेंज करके देखूँगा अगर आवाज़, क्योंकि इसकी ना मेरे को आवाज़ पसंद नहीं आ रही। साइलेंट तो होगी है बाइक, बट यहाँ से आवाज़ जो एग्जॉस्ट नोट बनाती है ना वो पसंद नहीं आ रही थोड़ी, तो अभी वो एक बार चेंज करनी है मेरे को, देखता हूँ। भाई सरप्राइज़ ही दिखाता हूँ आपको अभी। और मैंने अभी जस्ट फ़ोन रखा ही था, मुश्किल से 2-3 मिनट भी नहीं हुए होंगे, और भाई जाली निकाल दी आपके भाई ने। अब जाली निकाली कैसे, डंडा देख रहे हो, ये डंडा लाया, ये डंडा मैंने इसमें ऐसे दिया, ऐसे और ऐसे करके, ऐसे टेढ़ा करके ऐसे, और फिर ऐसे खींचा और फिर ये निकल गई बाहर, ये आ गई। और ये इतनी सी जाली है भाई। अच्छा मेरी पिछली वाली RX की भी जाली कटी हुई थी और इस वाली की भी जाली कटी हुई है। मज़े की बात देखो, पिछली वाली की भी कटी हुई थी और इस वाली की भी कटी हुई है। चलो कोई नहीं, अब चला के देखते हैं, अब देखते हैं आवाज़ कैसी आती है। तो आवाज़ के लिए मैं इसे यहाँ रखूँ, इधर रख देता हूँ, है ना, यहाँ रखता हूँ, यहाँ से आवाज़ सही सुनाई देगी।
एग्जॉस्ट है ना उसमें बाइक बंद हो रही है। मतलब इसको इसका कंप्रेशन रेशियो मेरे को लग रहा है कम है। वैसे इसका बीट तो डाल सकते हैं, उससे थोड़ा सही हो जाएगा, इसका जो कंप्रेशन रेशियो है ना सही हो जाएगा। बाकी वैसे तो ठीक लग रहा है मेरे को, बट मैं अनटिल अनलेस जब तक नहीं डालूंगा जब तक इंजन नहीं खुलेगा। अगर कभी इंजन खुलेगा तब मैं डालूंगा, वो भी खाली पिस्टन में डालूंगा। बट मेरे को ऐसा सच नहीं किया। भाई निकल भी बहुत आराम से गई, इसकी भी कटी हुई निकली है। और इसकी ये मफलर जाली चेंज होनी है, बाकी इसकी ये चेंज करके अब एक काम ये होना है, इसमें एक क्लच का काम होना है, इसमें 2 काम हो गए। वीडियो आई पसंद तो लाइक से सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन भी दबा दे। टिल देन मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। अचिन विद यू, फॉर यू ऑलवेज। बाय बाय, जय श्री राम।